एक घने जंगल में नीलू नाम का एक नीले रंग का पक्षी रहता था। अन्य पक्षियों की तरह नीलू को मीठा गाना नहीं आता था। उसकी आवाज थोड़ी फटी हुई थी, इस कारण दूसरे पक्षी उसका मजाक उड़ाते थे। एक दिन जंगल में एक शिकारी आया। उसने पक्षियों को पकड़ने के लिए जाल बिछाया। नीलू ने दूर से शिकारी को देख लिया। उसने अपनी कर्कश आवाज में इतनी जोर से चिल्लाना शुरू किया कि जंगल के सभी पक्षी सतर्क होकर उड़ गए। शिकारी खाली हाथ रह गया। उस दिन सबने समझा कि हर किसी की अपनी एक खूबी होती है। जो आवाज कल तक शोर लगती थी, आज वह सबकी जान बचाने वाला चाहिए। कि सीखा अब कमी निराश नहीं होना। किस